देख रहे कुछ भी नहीं दिख रहा है। यानी तो बारिश वारिश है कि क्या है? बारिश की है, पानी का भी खतरा है देखो। दूर दूर तक कुछ भी नहीं दिख रहा है। ये कुछ अलग ही है। इसमें भी जो गाड़ी सब चला रहा है दिख रहा होगा क्या? बिल्कुल नहीं। 4-5 मीटर तक का विजिबिलिटी होगा था। बस दिख ही नहीं रहा होगा, इसलिए उसको लेट लग रहा है डोनट्स लेके आने में। तो पता होता है ऐसा मोटा तुम ऑर्डर नहीं। अरे नहीं अभी आए हैं ना, तो देखिए ऐसा क्यों लग रहा है? बहुत भाई सब